The first topic which we are going to study today is murmur. Any abnormal heard sound is called as murmur. Now, suppose that there is a blood vessel in which 2 liters of blood is flowing. Now, in the same blood vessel, there could be two conditions, that instead of 2 liter, 4 liter of blood is flowing, or the amount of blood remains 2 liter, or the amount of blood remains 2 liter, but the diameter or the orifice is narrowed. So the blood vessel is the same through which the 2 liter of blood was going through, and now we are assuming that instead of 2 liter, either 4 liter of blood is going on, passing through that blood vessel, or the orifice of the blood vessel is narrowed. Now, as we all know that if we have to know about the laminar flow or the turbulent flow, then we have to calculate Reynolds number, which is rho dV upon eta. Now, in this case, if the orifice is narrowed, then the diameter is changed, and if the volume is increased, then the velocity through the blood vessel will change. Now, in both the cases, the Reynolds number will change, laminar blood flow will be disturbed, and turbulence will be produced. And now, murmur is produced only when the laminar blood flow is disturbed and turbulence is produced. So, depending upon that, दो तरीके के मरमर हो जाएंगे. एक तो ये हो गया जैसे पहले वाले केस में था कि जैसे 4 लीटर जा रहा था, तो उस केस में क्या हुआ कि फ़्लो बढ़ गया. तो जब भी फ़्लो बढ़ेगा तो उसके चलते जो मरमर होगा वो फ़्लो मरमर हो गया, और जब ऑरिफिस नारो होगा उसके चलते जो मरमर हुआ वो संट मरमर हो गया. ठीक है. अब वैसे करके अगर डिवाइड करें तो डिपेंडिंग अपॉन द किस टाइम पे मरमर आ रहा है, वो 3 तरीके का हो सकता है. एक हो सकता है सिस्टोलिक, एक हो सकता है डायस्टोलिक, और एक हो सकता है कंटिन्यूस. ना सिस्टोलिक और डायस्टोलिक मरमर जो है वो वैल्वुलर काउजेस से हो सकता है, बट कंटिन्यूस मरमर कभी भी वैल्वुलर काउज से नहीं होगा. क्यों? क्योंकि जैसे कंटिन्यूस मरमर का मतलब क्या हुआ कि जैसे कंटिन्यूस मरमर का मतलब हुआ कि सिस्टोल डायस्टोल दोनों में आना है, और कोई भी वाल्व जो है वो सिस्टोल डायस्टोल दोनों में ओपन नहीं हो सकता है. इसलिए कंटिन्यूस मरमर कभी भी वैल्वुलर डिजीज़ के चलते नहीं होगा. ठीक है. अब हम ये समझेंगे कि अगर किसी भी मरमर को डिफ़ाइन करने कहा जाए तो उसको 6 टॉपिक में डिफ़ाइन करना है. सबसे पहला कि टाइमिंग, वो किस टाइम पे आ रहा है, सिस्टोल में आ रहा है, डायस्टोल में आ रहा है, या दोनों में आ रहा है. दूसरा ड्यूरेशन, वो कितने देर के लिए आ रहा है. तीसरा कैरेक्टर एंड पिच. चौथा इंटेंसिटी. पांचवा लोकेशन. और छठा रेडिएशन. अब इस हर टॉपिक को एलेबोरेट करेंगे थोड़ा थोड़ा. जैसे पहला है टाइमिंग. अब वो डिफ़ाइन करना है जैसे सिस्टोल में आया कि डायस्टोल में आया, ये कैसे पता चलेगा. तो ये सबसे आसान तरीका है कि अपना एक हाथ कैरोटिड पल्स पे रखना है और अपने स्टेथो को चेस्ट पे रखना है. ठीक. और जो भी हार्ट साउंड कैरोटिड पल्स के साथ कोऑर्डिनेट करेगा, जो भी हार्ट साउंड कैरोटिड पल्स के साथ कोऑर्डिनेट करेगा वो S1 होता है. ठीक है. तो S1 ये हो गया, और S2 फिर S1 S2 पता चल जाएगा. अगर सिस्टोल में आ रहा है तो वो सिस्टोलिक मरमर, डायस्टोल में आ रहा है तो वो डायस्टोलिक मरमर. ठीक है. दूसरा टॉपिक जो डिफाइन करना है, सिस्टोलिक हो चाहे डायस्टोलिक हो, तीनों को सिस्टोलिक मरमर 3 हो सकता है, अर्ली सिस्टोल, मिड सिस्टोल, लेट सिस्टोल. और डायस्टोलिक मरमर भी अर्ली हो सकता है और मिड हो सकता है. नाउ कैरेक्टर को कैसे डिफाइन करना है, जैसे हार्स, ब्लोइंग, म्यूजिकल, रम्बलिंग और पिच. पिच यूजुअली डिपेंड करता है कि वल्व्स के अक्रॉस प्रेशर ग्रेडियंट कितना है. जैसे जो भी ये मरमर है वो अगर एओटिक वल्व के अक्रॉस प्रोड्यूस हो रहा है, जैसे AR का मरमर है, AS का मरमर है, वो यूजुअली हाई पिच्ड होगा. लेकिन वही चीज़ MS का मरमर है तो वो लो पिच्ड होगा. आज सेम गोज़ फॉर द VSD का मरमर हाई पिच होगा, बट ASD का मरमर लो पिच्ड होगा. फिर इंटेंसिटी को डिफ़ाइन करते हैं 6 ग्रेड्स में. ठीक है. इंटेंसिटी को डिफ़ाइन करने के लिए 6 ग्रेडिंग है. सबसे पहला ग्रेड है तुम्हारा 1. ग्रेड 1 क्या है कि कोई एक्सपर्ट डॉक्टर जो है ऑप्टिमम कंडीशन, एकदम शांत जगह होना चाहिए, अच्छा स्टेथो होना चाहिए, तब सुनाई दे रहा है. ग्रेड 2 जिसमें कि एक नॉन एक्सपर्ट आदमी भी ऑप्टिमम कंडीशन में सुन सके, जैसे कि कोई ये मीन्स PG है, आई थिंक. नॉन एक्सपर्ट मीन्स इंटर्न, आई थिंक.
इंटर्न है उसको भी अच्छे कंडीशन में दिया गया, वो भी सुन सकता है। ग्रेड 3 ईजली हर्ड, लेकिन उसमें कोई थ्रिल नहीं होगा। ग्रेड 4 लाउड मर्मर है, थ्रिल के साथ होगा। ग्रेड 5 बहुत ज़्यादा लाउड है, और यूजुअली देखो 4 और 5 में अंतर क्या है ना, कि 5 जो है यूजुअली लार्ज एरिया के ऊपर सुनाई देगा, और 6 बिना स्टथ होकर सुनाई दे सकता है। नाउ एक बात ध्यान में रखना है कि इंटेंसिटी डज नॉट कोरिलेट विद द सिवियरिटी ऑफ द वल्व डिसफंक्शन। लाइक कि अगर हम कह रहे हैं कि किसी को ग्रेड 5 मर्मर है, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि ग्रेड 5 मर्मर होने का मतलब हुआ कि जो एओर्टिक स्टेनोसिस है वो बहुत ज़्यादा सीवियर है, वैसा कोई ज़रूरी नहीं होता है, ठीक। उसके बाद हमको जो डिफ़ाइन करना है वो है रेडिएशन। रेडिएशन क्या है कि जैसे कौन सा मर्मर किधर जा रहा है, वो डिपेंड करता है कि डायरेक्शन ऑफ ब्लड फ्लो किधर हो रहा है। जैसे कि एमआर का मर्मर जो है वो लेफ़्ट एक्जिला के पास जाता है, वीएसडी जो है वो राइट स्टर्नल एज के अलॉन्ग जाता है, एएस जो है उसका मर्मर सुप्रास्टर्नल नॉच और कैरोटिड आर्टरीज में जाता है। और एएस का जो कैरोटिड के पास जो रेडिएशन होता है वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है जानना। क्यों? क्योंकि एएस के मर्मर और एचओसीएम के मर्मर को डिफ्रेंशिएट करने के लिए रेडिएशन टू द कैरोटिड बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जानना, ठीक। अब हम लोग पढ़ेंगे सिस्टोलिक मर्मर। सिस्टोलिक मर्मर तीन तरह का हो सकता है। एक होता है मिड सिस्टोलिक, एक होता है पैन सिस्टोलिक, एक होता है लेट सिस्टोलिक, ठीक है। अब इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर जो है वो यूजुअली मिड सिस्टोलिक मर्मर होता है। जैसे देखो यहाँ पे देखिए, जैसे ये S1 है, फिर S2 आया, फिर ये S1 आया, तो S1 S2 के बीच वाला जो पीरियड है वो सिस्टोल है, ये डायस्टोल है। S1 जहाँ पे शुरू हुआ वहाँ से शुरू हुआ वहाँ पे पीक, और इसका पीक यहाँ आते आते मिड तक में ख़त्म हो गया। ये हो गया तो आपका मिड सिस्टोलिक मर्मर, ठीक है। अब आ जाइए इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर। इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर अब हम वहाँ पे स्टार्टिंग में ही पढ़े थे, या तो इंक्रीज फ्लो के चलते हो सकता है, या तो फिर ड्यू टू नॉर्मल फ्लो थ्रू द स्टेनोटिक वाल्व के चलते होगा। अब इंक्रीज ब्लड फ्लो कब कब होता है? पहला तो एक एसडी है, और दूसरा है जो भी हाइपरडायनेमिक कंडीशन है, जैसे एनीमिया, प्रेगनेंसी, हाइपरथायरॉयडिज्म, स्कर्बी, ये सब केसेस में फ्लो मर्मर मिलेगा। और संट मर्मर कहाँ कहाँ मिलेगा? तो ये हो गया तुम आपका एएस और पीएस, एओर्टिक स्टेनोसिस और पल्मोनरी स्टेनोसिस। एचओसीएम में जो है वो कोई भी वैल्वुलर डिजीज नहीं है, लेकिन एचओसीएम में क्या होता है कि एसिमेट्रिकल सेप्टल हाइपरट्रॉफी होता है, जिसके चलते सब वैल्वुलर ऑब्स्ट्रक्शन होता है, और उसमें जो है वो जो सब वैल्वुलर ऑब्स्ट्रक्शन है उसके चलते फिर आपका जो मर्मर प्रोड्यूस होगा वो भी इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर होगा। और जैसे कि हम बताएं कि एओर्टिक स्टेनोसिस के मर्मर के मर्मर को डिफ्रेंशिएट करने के लिए, एओर्टिक स्टेनोसिस के मर्मर को डिफ्रेंशिएट करने के लिए और एचओसीएम के मर्मर को डिफ्रेंशिएट करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है वही कि रेडिएशन टू कैरोटिड देखना, ठीक। अब आ जाओ मर्मर ऑफ एएस। नो, मर्मर ऑफ एएस इज हार्श, हाई पिच्ड विच रेडिएट्स टू द सुप्रास्टर्नल नॉच एंड कैरोटिड, यूजुअली लाउड विथ थ्रिल। मीन्स कि किसी मर्मर को डिफाइन करना है तो इस तरीके से डिफाइन करेंगे। दूसरा मर्मर है पैन सिस्टोलिक मर्मर। पैन सिस्टोलिक मर्मर S1 से स्टार्ट हुआ, बीच में पीक हुआ, फिर S2 पे ख़त्म हो गया। कब कहाँ कहाँ मिलेगा? क्रोनिक एमआर, क्रोनिक टीआर और वीएसडी, तीन कंडीशन में आपको ये पैन सिस्टोलिक मर्मर मिलता है। क्रोनिक एमआर और क्रोनिक टीआर दोनों कैसे डिफाइन करना है? एमआर का जो मर्मर होगा लाउड होगा, ब्लोइंग इन करेक्टर एंड यूजुअली हर्ड ओवर द एपेक्स विच रेडिएट्स टू द एक्जिला। लेकिन वहीं पे जो टीआर का मर्मर है वो कहाँ पे सुनाई देगा? जहाँ पे नॉर्मल ट्राइकस्पिड वाल्व का जो एनाटॉमिकल लोकेशन है, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस अलोंग द लेफ्ट स्टर्नल एज। तो ये हो गया आपका पैन सिस्टोलिक मर्मर, क्रोनिक एमआर, क्रोनिक टीआर और वीएसडी में। फिर लास्ट है आपका लेट सिस्टोलिक मर्मर विच इज सीन इन एमवीपी। अब इसको कैसे मतलब एक्सप्लेन करेंगे? जैसे एमवीपी में क्या है कि फ्लॉपी वाल्व होता है। अब जैसे सिस्टोल स्टार्ट हुआ, जैसे जैसे सिस्टोल बढ़ेगा वैसे वैसे वेंट्रिकल का साइज़ जो है वो धीरे धीरे कम होता जाएगा, और चूँकि मिट्रल वाल्व फ्लॉपी है तो वो पीछे की तरफ जाएगा। जब सिस्टोल प्रोग्रेस करेगा और वेंट्रिकल का साइज इतना छोटा हो जाए कि जो फ्लॉपी वाल्व है वो पीछे की तरफ चला जाए और एक दूसरे से जो कांटेक्ट है उसका ख़त्म हो जाएगा, तब जाके उसमें मर्मर प्रोड्यूस होगा। इसीलिए जो ये मिट्रल वाल्व प्रोलैप्स है उसमें लेट सिस्टोलिक मर्मर होता है। समझ गए? मीन्स कि जैसे जैसे वेंट्रिकल का साइज छोटा होगा, चूँकि वाल्व फ्लॉपी है तो वाल्व पीछे की तरफ जाएगा, मीन्स एट्रिया की तरफ जाएगा, और एक ऐसा टाइम आएगा जब इतना साइज छोटा हो जाएगा वेंट्रिकल का कि जो दो
फ्लॉप्स होता है मिट्रल वल्व का, वो एक दूसरे को टच नहीं करेगा और वहाँ पे रिजिडिटेशन स्टार्ट होगा, इसीलिए मिट्रल वल्व प्रोलैप्स में लेट सिस्टोलिक मर्मर मिलता है। उसके बाद अब आ जाओ डायस्टोलिक मर्मर। डायस्टोलिक मर्मर क्या हो गया, दो हो सकता है, एक अर्ली डायस्टोलिक हो सकता है, एक मिड डायस्टोलिक हो सकता है। अर्ली डायस्टोलिक मर्मर दो कंडीशन में मिलता है, एक हो गया एओर्टिक रिजिडिटेशन में और एक हो गया पल्मोनरी रिजिडिटेशन में। जो पल्मोनरी रिजिडिटेशन यूजुअली लेस कॉमन है, जैसे कब कब मिलेगा, मान लो कि किसी को पल्मोनरी हाइपरटेंशन है और उसके चलते उसका पल्मोनरी आर्टरी डायलेट कर गया, तो उस केस में पल्मोनरी रिजिडिटेशन होगा और उसमें जो मर्मर मिलेगा वो ग्राहम स्टील मर्मर कहते हैं। एआर का मर्मर इंपॉर्टेंट है। एआर का मर्मर जो है वो यूजुअली हाई पिच्ड होगा, ब्लोइंग होगा और न्यू एओर्टिक एरिया। न्यू एओर्टिक होगा एरिया होगा तुम्हारा थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस, लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर के अलॉन्ग होता है, ठीक। एओर्टिक एरिया जो है वो तुम्हारा ये सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में है, बट न्यू एओर्टिक एरिया थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस में है। और जो एआर को सुनने के लिए जो है वो पेशेंट शुड बी लीनिंग फॉरवर्ड एंड हेल्ड इन एक्सपिरेशन, तो उस टाइम पे एआर का मर्मर जो होता है वो सबसे अच्छा सुनाई देता है, ठीक। फिर एक होता है मिड डायस्टोलिक मर्मर। मिड डायस्टोलिक मर्मर जो मिलेगा किसमें, मिटल स्टेनोसिस और ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस में। जो एमएस का मर्मर होता है वो यूजुअली लो पिच होगा, रम्बलिंग होगा एंड यूजुअली बेस्ट हर्ट द एपेक्स। ये बात याद रखना है कि कोई भी जिसमें मिट्रल वल्व इन्वॉल्व हो वो आवाज़ सुनने के लिए सबसे अच्छा जगह एपेक्स होता है, ठीक है। बेस्ट हर्ट एट एपेक्स इन लेफ्ट लैटरल रिकम्बेंट पोजिशन, ठीक है, और यूजुअली विथ प्री सिस्टोलिक एसेंचुएशन। अब ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसी को एमएस है, यूजुअली हम लोग जो केस मिलेगा वो एमएस ही होता है, तो एमएस का जो मर्मर है वो प्री सिस्टोलिक एसेंचुएशन के साथ आता है। लेकिन कौन सा ऐसा कंडीशन है कि प्री सिस्टोलिक एसेंचुएशन ना मिले, तो अगर किसी को एमएस है उसके साथ साथ एट्रियल फिब्रिलेशन हो रहा है तो प्री सिस्टोलिक एसेंचुएशन उसमें एब्सेंट होगा, ठीक। और इसमें एक बात याद रखना है कि एमएस का जो मर्मर का ड्यूरेशन होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है सीवियरिटी के, मीन्स कि कितना सीवियर है एमएस वो डिपेंड करता है ड्यूरेशन ऑफ मर्मर पे। और तीसरा अब हम लोग जो पढ़ेंगे वो हो गया आपका पैन सिस्टोलिक मर्मर, ये सॉरी कंटिन्यूअस मर्मर, ठीक। कंटिन्यूअस मर्मर क्या है कि सिस्टोल में भी है, डायस्टोल में भी है। मीन्स सिस्टोल में स्टार्ट हुआ, धीरे धीरे पीक हुआ, S2 के पास इसका पीक हुआ, फिर धीरे धीरे कम होकर फिर S1 के पास ख़त्म हुआ, वही लिखा हुआ है। अब कहाँ कहाँ मिलता है, तो जो मोस्ट कॉमनली कंटिन्यूअस मर्मर मिलता है वो तुम्हारा ये पीडीए में मिलेगा। पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसिस में जो मर्मर मिलता है उसको बोलता है मशीनरी मर्मर, विच इज़ बेस्ट हर्ट एट द अपर लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर विच रेडिएट्स टू द लेफ्ट स्कैपुला। और भी बहुत सारा कंडीशन है, जैसे मान लो कि किसी को आर्टेरियोवेनस फिस्चुला हो गया है, मैमरी सफल हो गया, यूट्राइन सफल हो गया, तो ये सब केसेस में भी जो मर्मर मिलता है वो भी कंटिन्यूअस मर्मर मिलता है, ठीक। अब लास्ट टॉपिक है नेम्ड मर्मर्स। कुछ कुछ है जिसका कि स्पेशल नाम रखा गया है। कैरिकोम मर्मर क्या है, कैरिकोम मर्मर एक मिड डायस्टोलिक मर्मर होता है जो कि एक्यूट रोमैटिक फीवर में मिलता है। एक्यूट रोमैटिक फीवर क्या हो गया, जैसे मान लो एक्यूट रोमैटिक फीवर किसी को है, उसका वल्व जो होता है वो इन्फ्लेम्ड होता है और उस इन्फ्लेम्ड वल्व के थ्रू जब ब्लड पास करता है जो तब जो मर्मर प्रोड्यूस होता है वही होता है कैरिकोम मर्मर। दूसरा है तुम्हारा ऑस्टिन फ्लिंट मर्मर, ये भी एक मिड डायस्टोलिक मर्मर है जो कि एओर्टिक रिजिडिटेशन में मिलता है। तीसरा है ग्राहम स्टील मर्मर, हाई पिच्ड मर्मर है, इजेक्शन ये अर्ली डायस्टोल में मिलेगा और पल्मोनरी रिजिडिटेशन मिलता है, वी हैव टॉक्ड अबाउट दिस। राइट हैंड मर्मर, राइट हैंड मर्मर जो है ये भी एक मिड डायस्टोलिक मर्मर है, कंप्लीट हार्ट ब्लॉक में मिलेगा। कंप्लीट हार्ट ब्लॉक में क्या हुआ कि एट्रिया और वेंट्रिकल जो है वो अलग अलग कॉन्ट्रैक्ट करने लगा, तो जिसके कारण जो है वो ब्लड फ्लो होता है, जो बहुत सारा ब्लड जो है एट्रिया में स्टोर हो गया जो कि वेंट्रिकल के पास, क्योंकि उतना इनफ टाइम नहीं मिलता है उसको फिलिंग का, तो जैसे जैसे ब्लड स्टोर होते जाएगा एक समय आएगा कि हाई फ्लो होता है और उस टाइम पे जो मर्मर सुनाई देता है वो होता है राइट हैंड मर्मर। देन सेकेंड वन इज़ डॉक्स मर्मर। डॉक्स मर्मर भी एक डायस्टोलिक मर्मर है और लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी स्टेनोसिस में डॉक्स मर्मर मिलता है, ठीक। फिर है गिब्सन्स मर्मर विच इज़ सीन इन पीडीए एंड मिलविल मर्मर विच इज़ सीन इन एयर एम्बोलिज्म।